गाइज अब हम इसका टेस्ट करने वाले हैं, साउंड टेस्ट करेंगे और बेस के साथ ट्रेबल्स भी चेक करेंगे इसके, बिकॉज ये स्टीरियो स्पीकर है तो इसमें होना चाहिए वो ट्रेबल्स और पूरी क्लैरिटी के साथ साउंड आना चाहिए, बिकॉज डबल चैनल जो यूज़ करते हैं। तो गाइज चलते हैं इसके साउंड टेस्ट की तरफ। तो हम नॉन कॉपीराइट सॉन्ग यूज़ करेंगे, बिकॉज अगर कॉपीराइट यूज़ करेंगे तो आपको पता है कि यूट्यूब वाले फटाक से कॉपीराइट डाल देते हैं। तो लेट्स प्ले दिस नॉन कॉपीराइट सॉन्ग। वॉल्यूम फुल है। अब हम प्ले करेंगे दूसरा सॉन्ग और देखते हैं, ये बेस बूस्टेड नहीं है सॉन्ग। तो गाइज़ जैसे कि मैंने चेक कर लिया, इसका बेस तो ज़बरदस्त है, आपको मज़ा आने वाली है। और जो कॉपीराइट म्यूज़िक्स होते हैं वो मैंने प्ले किए हैं इसमें, उसका जो बेस मुझे लग रहा था बहुत ही ज़बरदस्त बीट्स आ रही थी इसके अंदर से, और इतना छोटा हो के आपको धमाका देने वाला है ये। तो गाइज़ ये था मेरा रिव्यू, और आपको कौन सा स्पीकर पसंद है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। और इसका प्राइस 1000 रुपीज़ के नियर आपको फ्लिपकार्ट अमेज़ॉन पे मिल जाएगा। तो गाइज़ ये 1000 रुपीज़ में वर्थ है, आप परचेज़ कर सकते हैं।